वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल पंकज ऑटो टेक्निकल। तो आज हमारे पास ECM आया था i10 का, इसका पार्ट नंबर 0417। इसमें क्या हो रहा था कि जैसे इग्निशन ऑन करते थे तो इसका जो गाड़ी का ECM है वो चेक लाइट आके भाग जा रहा था, ठीक है। और हम यहाँ आया था तो स्कैन किए थे i10 में, तो हमारा स्कैन नहीं होता। तो इसको हम अभी स्कैन कर रहे हैं तो स्कैन हो रहा है, ठीक है। चूँकि इसमें जो प्रॉब्लम था हमने सॉल्व कर दिया है, आपको दिखा। देखिए यहाँ से ओके करेंगे, यहाँ से सिस्टम सिलेक्शन हो जाएंगे, इंजन वेल पे, और यहाँ पे लीडेड ऑल पे क्लिक करेंगे, DTC करेंगे। हमारा स्कैन हो रहा है। तो इसमें प्रॉब्लम था कि यहाँ से इग्निशन ऑफ करके आपको दिखा रहा है। इसकी वजह से हम ये खोले थे तो इसका ये हमारा एरिया में पूरा प्रॉब्लम था, तो हमने इसको रिपेयर कर दिया है, ठीक है दोस्तों। ठीक है, तो हमारा जो रिपेयर है वो सक्सेसफुल हो गया है और हम आपको वापस से इग्निशन ऑन किए। देखिए चेक लाइट आ गया और यहाँ से जाके बैक करके आपको फॉल्ट रीड करके दिखा रहा है। देखिए रीड हो रहा है। थैंक यू, बाय बाय।